जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों ये हमारे हैं एसके सर। ये आज अपनी एक गाड़ी लेके आए हैं। इसमें 2-3 दिन से एक प्रॉब्लम आ रही है, जी। कोई चों चों की आवाज़ है। तो एसके सर आप बताइए हमारे ऑडिशन को कि भाई क्या प्रॉब्लम है। तो सर जो देखिए फ्रेंड्स, जो मेरे पास है वैगनार। ये 2010 मॉडल है और ये काफ़ी अच्छी चल रही थी। लेकिन मैं क्या था, अभी फ़िलहाल मैंने ली थी तो मैं सीखने के चक्कर में था। तो मैंने काफ़ी जो है ना, मतलब ऐसी रोड हमारे यहाँ पे ख़राब भी थी, जैसे आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा ख़राब है। तो मैं ऐसी रोड पे ही चला रहा था, ठीक है ना। तो इसमें अभी प्रॉब्लम क्या आने लगी मुझे, जो राइट साइड में जैसे मैं बैठता हूँ, लेफ़्ट साइड में, हाँ, अगर हम अंदर की तरफ से बैठते हैं तो लेफ़्ट साइड में, यहाँ पे इधर की तरफ, यानी कि कह सकते हैं इधर की तरफ, यानी कि जिधर अपना दोस्तों अंदर बैठ के अपना उल्टा हाथ पे जो मिरर रहता है, अगर हम फ्रंट साइड पे खड़े हों तो दोस्तों राइट साइड पे, ठीक है। तो इसमें क्या है, एक ऐसी आवाज़ आ रही थी कुकु कुकु सी, मतलब कुछ ऐसा लग रहा था कि कुछ घिसड़ सी के चल रहा हो, कुछ घिस्सी के चल रहा हो। तो मुझे जो है सर ने कुछ गाइडेंस दिया कि सर मैं आपको बताऊंगा क्या प्रॉब्लम है और आपको लेकर चलूँगा, इसका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताएंगे। हालांकि मुझे हर पहिए में तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो ना, इस पहिए में, इस एलॉय व्हील में मुझे कुछ ऐसा महसूस हुआ, मतलब इधर के सेक्शन में कुछ ऐसा लगा कि कुछ अजीब सा कुरकुर कुरकुर सी की आवाज़ है। जैसे हम ब्रेक मार रहे हैं तो कुछ अजीब सा रहा, मतलब जिससे किसी चीज़ का ऑयल ख़त्म हो गया या कोई दिक्कत आ गई हो, या सोकर में मुझे कुछ ऐसा लगा। तो सर बताएंगे इसका पूरा सॉल्यूशन, क्या प्रॉब्लम हो सकती है सर। तो सर बताएंगे कि ये सस्पेंशन की दिक्कत है या किस चीज़ की दिक्कत है। देखिए, मैं अभी चेक करूँगा तो मैंने प्रॉपर देखा नहीं है, बल्कि सबसे पहले मैं एसके सर मैं देखना चाहूँगा। जी तो आप सबसे पहले इसका स्टीयरिंग ना, आप उधर जाइए गाड़ी में और सबसे पहले स्टीयरिंग मेरी साइड काटिए इसका। सो हम अपने मैकेनिक साहब के पास आ चुके हैं। ये हमारे संजय भाई हैं। जी। तो संजय भाई, इसमें जो है क्या प्रॉब्लम लग रही है आपको। इसके दोनों शोकर खराब है, माउंट खराब है, शोकर के माउंट भी खराब है। सिस्टम चेक करने तो दोस्तों, जो हमने बताया था इसमें चेक करके कि भाई हमें लग रहा है इसके शोकर ख़राब हैं, तो सो अब हम चेंज कराएंगे इसके शोकर। तो देखते हैं नेक्स्ट आगे जो है। तो दोस्तों, अभी हमारे टायर खुल रहे हैं और अब ये इसमें चेक करेंगे हमारे जो है मिस्त्री साहब, और फिर देखते हैं इसमें क्या है। और ये हमारे संजय शोकर कमानी के नाम से दुकान है। ये हमारे भैया हैं, बहुत अच्छा काम करते हैं। और अब संजय भैया इसमें जैक लगा रहे हैं, क्योंकि नट तो इसके ढीले कर लिए हैं सभी। और संजय भैया इसका जैक लगा के इसका टायर ऊपर कर दिया है। और संजय एक पीछे थोड़ा सा रोकने के लिए भी ज़रूरत पड़ती है। अब ये पूरा ऊपर कर दिया है टायर। अब सब भैया इसके जो है इसमें एक मुड्डी लगाएंगे, जिससे कि शोकर हमारा डाउन ना हो। ये सेफ्टी पर्पस से होती है मुड्डी, इसको मुड्डी बोलते हैं। अब शोकर भी हम निकाल लेंगे अपना। ये भी स्टैंड हो गई है ऊपर। ये देखिए दोस्तों, शोकर की कंडीशन। अब ऐसे ही हम इधर की साइड जैक लगाएंगे और फिर इधर भी एक मुड्डी लगाएंगे। दोस्तों, मुड्डी लगानी बहुत ज़रूरी है कि कई बार इसके नीचे लेट के कोई नट या बोल्ट खोलना पड़ गया तो ये शोकर हाइड्रोलिक होता है और इसका कोई भरोसा नहीं होता कि कब ये डाउन मार जाए।
तो इसलिए सेफ्टी पर्पस के हिसाब से जो है ये मुड्डी लगानी बहुत ज़रूरी है। और अभी हमारे मैकेनिक साहब इसके नट उतार के टायर का व्हील बाहर निकाल लेंगे। और ये हमारा व्हील बाहर निकल चुका है दोस्तों। अब ये देखिए कंडीशन, ये ऑयल जो आ रहा है ना, ये वाला, ये ऑयल, ये इसका हाइड्रोलिक ख़त्म हो गया है बिल्कुल। अब ये काम नहीं कर रहा है। जैसे ही गाड़ी गड्ढों में गिरती है तो मूवमेंट करती है बहुत ज़्यादा। तो ये रबड़ होती है इसके ऊपर सेफ्टी पर्पस के लिए, तो ये रबड़ भी जो है निकाल लिए। ये भी चेंज करानी होगी अब। तो हमारे भैया अब ये सोकर के जो है नट बोल्ट खोल रहे हैं। दोस्तों इसमें 2 नट होते हैं, ऊपर नीचे, एक नीचे एक ऊपर। इसको बोलते हैं माउंट वाले नट। माउंट कैम्बर वाले, कैम्बर। कैम्बर नट हैं। और अब ये 2 बोल्ट यहाँ से खुलते हैं ऊपर से, और जैसे ये बोल्ट खुल जाएंगे तो ये सोकर जो है बाहर आ जाएगा। अब ये सोकर बाहर आ चुका है, तो अभी इसको सोकर की स्प्रिंग हमारी वही काम आ जाती है जो पुरानी है, लेकिन ये सोकर का जो हाइड्रोलिक है ये चेंज करना होता है हमें। ये वाला तो इसमें धूल मिट्टी सर सड़कों पे रेत सा रहेगा ना, इसमें जाएगा अंदर, अंदर जाएगा रेत सा, ठीक, सील कटेगी, सील कटने में ऑयल बाहर आएगा इसका, बाहर आएगा। ये लगने से इसकी धूल मिट्टी हो जाती है, इसके अंदर ये बुश है। जब गाड़ी लगती है ना ये बुश थामता है इसका, सेफ है। तो दोस्तों ये लगा दिया है इन्होंने इसका कवर, और ये बेयरिंग है जो कि हमारे बिल्कुल बेकार हो चुके हैं बेयरिंग। ये दोस्तों दो बेयरिंग होते हैं, एक इधर लगता है लेफ़्ट साइड, एक राइट साइड, और ये दोनों बिल्कुल ख़राब है। अब ये चेंज करने होंगे हमें, दूसरे लगाने हैं। ये जो है यहाँ पे हमारा काम जो हो चुका है सर, अभी बताएंगे इसमें क्या क्या डला है। फाइनली हमारा काम हो चुका है पूरा, और इसमें जो है सोकर हमने चेंज कराए हैं, और सोकर के बेयरिंग जो होते हैं वो यहाँ पे देख सकते हैं। ये काफ़ी सारा सामान पड़ा हुआ है, सब इसी का है, मतलब सोकर, रबड़ वगैरह, और ये बेयरिंग का सिस्टम होता है, ये देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये सभी चीज़ इसके अंदर डली है नहीं? तो ये तो सर अपना एड्रेस बताएंगे आप। अगर आपके मतलब कोई भी कस्टमर आपके पास विजिट करता है तो उसके लिए कुछ ना कुछ ऑफर जरूर रहेगा ना, मतलब कुछ ना कुछ डिस्काउंट रहेगा। हाँ 10% डिस्काउंट रहेगा। ठीक। तो अपना एड्रेस बताना चाहेंगे, अपने मुँह से बताइए आप अपना। ये अंबर के सामने है जी। अंबर हॉल में नहीं, पहले यहाँ पड़ता कहाँ पे? उत्तर प्रदेश मोदी नगर में ना, गाजियाबाद मोदी नगर में, गाजियाबाद जिला। हाँ जी, यहाँ पड़ता है। तो आपकी दुकान का नाम है संजय सोकर कमानी रिपेयरिंग है नहीं? हाँ जी ठीक है। अपना मोबाइल नंबर देना चाहेंगे अगर कोई आपके पास संपर्क करना चाहता है? 99 97 63 1796। तो ये आपका नंबर है, अगर आपसे कोई मतलब कोई भी कांटेक्ट करता है तो आपसे आ सकता है। ठीक है जी। तो आपका दुकान का खुलने का समय 8:30। तो किस समय तक रहते हैं आप? 7 बजे तक। 7 बजे तक रहते हो रात के टाइम में जी। उसके बीच में यहीं पे रहते हो अगर आपके पास कोई कस्टमर आता है? हाँ जी। ठीक है। तो सर आप कुछ कहना चाहेंगे? तो सो गाइस मैं कहना चाहूँगा कि ये हमारे संजय भैया हैं, और इनका जो काम है ना वो बहुत ये सोकर कमानी का ही काम है इनका, स्पेशलिस्ट, और बहुत ही तसल्लीपूर्वक किया जाता है। और दोस्तों मैं कहूँगा एक बार विजिट ज़रूर करिएगा संजय भाई के पास में ना। तो चलिए दोस्तों, हमने ये तो काम करा लिया, हम इसका अलाइनमेंट कराएंगे। अलाइनमेंट में देखते हैं, क्योंकि जब आप सोकर वगैरह डला रहे हैं तो अलाइनमेंट भी कराना ज़रूरी है एक बार। ठीक है, तो चलते हैं, देखते हैं अब जो भी होता है। तो दोस्तों हमारा सोकर का काम कंप्लीट हो चुका है, लेकिन उसके बाद हमें अलाइनमेंट कराना भी बहुत ज़रूरी है। तो हम आ गए हैं अलाइनमेंट वाले भैया के पास। अभी हमारे भैया अलाइनमेंट इसका कर रहे हैं।
तो शुरू करते हैं अलाइनमेंट इसका। तो भैया ये सेंसर लगा रहे हैं, एक पीछे और एक आगे, यानी कि चारों टायर में सेंसर लगते हैं, तब जाके इसका सही फ्रिक्वेंसी पता करेंगे कि भाई है क्या। और ये स्टीयरिंग लॉक कर दिया है हमने बिल्कुल सीधा करके, और अब शुरू करेंगे भैया। और ये हमारा अलाइनमेंट भैया ने कर दिया है नीचे। तो गाइस हम फाइनली हमारी गाड़ी बिल्कुल ओके हो गई है, ओके हो चुके हैं। हम आपको दिखाना चाहते हैं इसके जो हैं तो वे हमारे डल चुके हैं। इसमें जो हमने अभी आपको बताया था, देख सकते हैं यहाँ पे सोकर बिल्कुल न्यू पड़ा हुआ है। तो इसमें दोनों सोकर डले हैं हमने, वैसे तो एक ही ख़राब था लेकिन हमने दोनों डलवा लिए। उससे सर बताएंगे बेनिफिट क्या है। अभी हमने बेनिफिट ये है कि हम एक अगर डलवा लेते हैं इसका, तो होता क्या कि फिर 2-4-10 दिन बाद दूसरा भी आ जाता। तो हमने क्या काम तो हमने दोनों ही चेंज करा लिए, क्योंकि ज़्यादा खर्चा नहीं आता। आप फिर मतलब डबल खर्चा बैठ जाएगा अगर बाद में कराओगे। तो फाइनली दोस्तों जो रिजल्ट है मुझे काफ़ी अच्छा लगा। गाड़ी है ऐसा चल रही है, एकदम स्मूथ चल रही है, मज़ा आ रहा है, स्टीयरिंग वगैरह सही है। तो आपको कोई प्रॉब्लम लगे तो दोस्तों कमेंट करके पूछ सकते हो, और सर के चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। चलिए दोस्तों मिलते हैं आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों।